नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका डॉक्टर रेखा भारती के चैनल में। दोस्तों, आज मैं बात करने वाली हूँ खांसी के बारे में। एक्यूट एंड क्रॉनिक दोनों तरह के अगर आपको खांसी है तो आप एक ऐसी सिरप यूज़ करें जिससे कि आपकी खांसी बहुत जल्द चली जाएगी। दोस्तों, उस सिरप के बारे में मैं बताना चाहती हूँ। और दोस्तों, ये बापी कप सिरप है। आप पीते हैं तो आपकी खांसी बहुत जल्द ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगर आप एडल्ट हैं, 18 साल से ऊपर के हैं, तो आप इसे 10 ml लें सुबह शाम। और अगर चाइल्ड है तो 5 ml लें। खांसी बहुत जल्द ठीक हो जाती है।